नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप लोग। मित्रों, मैं प्रतिदिन आप लोगों को किसी न किसी आम या खास बीमारी के बारे में बताते रहता हूं और यह बताते रहता हूं कि एक्यूप्रेशर के कुछ बिंदु का प्रयोग करके कैसे उस बीमारी को आप कंट्रोल कर सकते हैं। मित्रों, एक समस्या है, देखिएगा किसी किसी के कान में आवाज आता है। कान में आवाज किसी किसी के आता है, अगर जिसको टिनाइटस बोलते हैं, जिसको अगर कान में आवाज आना शुरू हो जाए, एक्यूप्रेशर के मात्र एक बिंदु की ऊर्जा को संतुलित करके कान के आवाज की समस्या को कंट्रोल कर सकते हैं। इसको बताने से पहले मित्रों, आग्रह है कि जिन मित्रों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वह इस चैनल को सब्सक्राइब कर दे तथा बेल आइकन को दबा दे, ताकि जो भी मैं नई जानकारी दूं वह आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। मित्रों, जिसको कान में आवाज आता है, देखिएगा एक्यूप्रेशर में एक बिंदु है, ये हमारा मिडिल फिंगर है। मिडिल फिंगर में रिंग फिंगर की तरफ कॉर्नर पर यहाँ K3 बिंदु है। यह बिंदु दोनों तरफ पड़ता है। इसके ऊर्जा को हम लोग संतुलित करते हैं। इसके ऊर्जा को संतुलित करने के लिए एक्यूप्रेशर में एक मैग्नेट आता है, स्टार मैग्नेट, जो नुकीला होता है और पीछे जो होता है वह चुंबक लगा हुआ रहता है। इसको इस तरह से एक पेपर टेप में क्या करते हैं, ऐसे स्टार मैग्नेट को चिपका देते हैं। जिसके पास स्टार मैग्नेट नहीं हो, यहाँ मटर या मेथी का सीड चिपका के इस K3 बिंदु पर ऐसे चिपका कर टेप मार देना है। इसका प्रयोग आपको 5 से 6 घंटे प्रतिदिन करना है। मैग्नेट ऑटोमेटिक स्टिमुलेट करने का काम करता है और ये सीड जो होता है उसको बीच बीच में प्रेशर देना पड़ता है। इसका प्रयोग अगर आप कुछ दिन करते हैं तो देखिएगा कि कान में आवाज आने की समस्या जो है वह धीरे धीरे कंट्रोल होनी शुरू हो गई और कुछ दिन में कान की आवाज की समस्या से आप पूरी तरह मुक्त हो जाइएगा। करके देखिए क्या रिजल्ट मिलता है, मैं आपसे जानने के लिए उत्सुक रहूंगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।